रिक्वायरमेंट है, वो उनकी ज़रूरत है, क्योंकि 90% जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो ट्रेन पर डिपेंड करती है। तो उस पर आपको नज़र आएगा एक हैंगर होते थे, पावर स्टेशंस होते थे। अब आप देखेंगी तो बड़ी अच्छी बात ये आपको सुनने में मिलेगी कि वो हैंगर हैं ना, और वो इलेक्ट्रिसिटी की तार है ना, वो पावर स्टेशन है। रेलवे के मिनिस्टर वो लोग बनाए थे हाँ। जिनके अपने ट्रकों के बिजनेस थे, तो वो क्या रेलवे को चलने देते? गोरे का बनाया हुआ सिंगल ट्रैक आज तक बढ़ नहीं सका, बल्कि कम होता गया है। तरीके हैं वो ट्रेन के थ्रू ही वो जाते हुए दिखाई देते हैं। ठीक है, बहुत कम ऐसे लोग होंगे जो कहते हैं कि हम बाय बस। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप एक घर है, हाँ। उसको घर को अप टू डेट रखने के लिए, उसको चलाने के लिए आप सब कुछ करते हैं, ठीक है। तो हमारे हुक्मरानों का जो पाकिस्तान जो है ना बिजनेस कर सकती है, सरकार बिजनेस नहीं करती, वो टैक्स लिया करती है। ठीक है। ये एक फिक्र अगर गवर्नमेंट को समझ लग जाए ना, तो गवर्नमेंट जो है वो खुद भी सुखी हो जाएगी और लोग भी सुखी हो जाएंगे। गवर्नमेंट का कि इंडिया ने स्विट्ज़रलैंड को पीछे छोड़ दिया और कह लें कि अपना प्लेसमेंट बनाया है सेकंड नंबर के ऊपर के भाई फास्टेस्ट इलेक्ट्रिफाइड ट्रेन्स के अंदर शमूलियत है, और चाइना को तीसरे नंबर पर फेंक दिया इन्होंने। नहीं किया हमने। ठीक है। तो इसीलिए ये जो इंडिया कर रहा है, उनके जो हुक्मरान हैं वो कल की सोच रहे हैं, वो 100 साल पहले की प्लानिंग कर रहे हैं, आगे जा रहे हैं। हमारे जो है ना वो हमें पीछे को धकेले ना, और खुद काम ट्रेनें चलाना नहीं है, हवाई जहाज उड़ाना नहीं है, पीए उनका काम है उस उड़ते जहाज में से टैक्स लेना। ठीक है। तो आज अगर रेलवे को 50-50 किलोमीटर या 100-100 किलोमीटर जो है वो प्राइवेट, भारत अपनी ट्रेन की जो सिस्टम है, एक नेटवर्क है, उसको और कितना स्ट्रॉन्ग करेगा उसका, और कितना कह लेंगे इसको डेवलप करेगा, तो वो उनकी करप्शन ख़त्म नहीं होगी ना, कोई भी महकमा सही काम नहीं करेगा। आप अगर अपनी रेलवेज़ का हाल देखें ना, तो जब से अंग्रेज़ आज से 300 साल पहले जो लाइंस बिछा के गए, वही बात करेंगे इंडिया की वंदे भारत कार्गो रेल सर्विस की जो है स्टार्ट हो चुकी है। ट्रायल इन्होंने अपना स्टार्ट कर लिया है। 1 महीने तक ये ट्रायल जो है वो जारी रहेंगे। इसके बाद ये जो ट्रेन है वो ऑपरेशनल हो जाएगी। जनवरी में बात की जाए तो जनवरी में भी जो है इसका एक दौर स्टार्ट किया गया था। पाकिस्तानी पब्लिक हमारे साथ मौजूद है, उनसे पूछेंगे कि ये जो है 145 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार वाली ट्रेन है, इंडिया में जब चलेगी तो क्या फ़र्क पड़ सकता है। इससे पहले भी हमने कल परसों टॉपिक कवर किया था कि इंडिया दुनिया का दूसरा जो है वो इलेक्ट्रीफाई रेलवे नेटवर्क बन चुका है। रेलवे पे इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत ज़्यादा इंडिया की तरफ से काम किया जा रहा है। किस तरह ये जो चीज़ें हैं ये आपकी इमेज बिल्डिंग करती हैं दूसरी कंट्रीज़ के अंदर, और ख़ास तौर पे डीजल की बचत जो है और पेट्रोल की बचत आपकी इकॉनमी के लिए कितनी ज़रूरी है, आवाम से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, क्या कहना चाहेंगे सिद्रा, आप जिस तरीके से इंडिया अपने रेलवे स्ट्रक्चर को जितना सीरियस ले चुका है और दूसरे नंबर पे आ गया इलेक्ट्रीफाई रेलवे नेटवर्क पे? देखिए, बात सिंपल सी इतनी सी है कि आपने बात किया है कि भारत अपनी ट्रेन की जो सिस्टम है, एक नेटवर्क है, उसको और कितना स्ट्रॉन्ग करेगा उसका, और कितना कह लेंगे इसको डेवलप करेगा, तो वो उनकी रिक्वायरमेंट है, वो उनकी ज़रूरत है, क्योंकि 90% जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो ट्रेन पर डिपेंड करती है। अपने कह लें कि जो रोज़गार पर जाने के तरीके हैं वो ट्रेन के थ्रू ही वो जाते हुए दिखाई देते हैं। ठीक है, बहुत कम ऐसे लोग होंगे जो कहते हैं कि हम बाय बस चले जाएं या रिक्शा ले लें या ये कर लें या वो कर लें। तो आप देखें कि अभी वहाँ पर 9 बजते हैं तो ऐसे लोग आते हैं कि आप दंग रह जाते हो कि इतनी आबादी है जो कि ट्रेन से सफ़र करती है। अभी आपने जैसे कि बात की कि इंडिया ने स्विट्ज़रलैंड को पीछे छोड़ दिया और कह लें कि अपना प्लेसमेंट बनाया है सेकंड नंबर के ऊपर के भाई फास्टेस्ट इलेक्ट्रिफाइड ट्रेन्स के अंदर शमूलियत है, और चाइना को तीसरे नंबर पर फेंक दिया इन्होंने। और राउंड अबाउट अगर देखा जाए तो इंडिया ना सिर्फ एक बड़ा नेटवर्क है ट्रेन सिस्टम का, बल्कि 25,000 ट्रेन पर डे इंडिया मैनेज कर रहा होता है कि भाई हमने किस तरह से चलानी है, कहाँ लेकर जानी है, इसकी स्पीड कितनी होनी चाहिए। सो भाई उनको पता है कि भाई हमारी आवाम का इंटरेस्ट क्या है, हमारी आवाम को फैसिलिटेट कैसे करना है, क्योंकि जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन होगी, जितनी बड़ी आबादी होगी, जितना बड़ा मुल्क होगा, उतनी ही ज़्यादा आपको फैसिलिटीज़ अपने लोगों को प्रोवाइड करनी पड़ेंगी, वरना वो कैसे जाएंगे। आप देखिए, आई थिंक सो कि इनकी फास्ट, अभी आपने वंदे भारत की बात किया, ये इंडिया की सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट ट्रेन है, और जाहिर सी बात है वो उसकी स्पीड भी 145 आप बता रही हैं कि बहुत जल्द होने वाली है। तो ये एक और बड़ी डेवलपमेंट है इंडिया के ट्रेन रूट्स की बात की जाए, उनकी ट्रेन की बात की जाए। और बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जो खुद इंडिया को जो बुलेट ट्रेन हैं वो गिफ्ट करती हैं, और उनको कहती हैं कि भाई हमारी तरफ से आप ये एज अ गिफ्ट रखें। आप जापान को रिसेंटली देख लें। सो यहाँ पर जब आपको पता है कि आपकी आवाम
टोटली डिपेंड कर रही है आपकी ट्रेन के ऊपर। तो आपकी पहली प्रायोरिटी ये बनती है कि आपने अपनी ट्रेन को बूस्ट देना है, आपने अपनी ट्रेन को अच्छा लेकर चलना है, उनकी फैसिलिटीज़ को बेटर करना है, ताकि लोगों को पता चले कि येस दिस इज़ इंडिया और यहाँ पर ये सब कुछ अवेलेबल है। अब हम कहेंगे पहले हम कहते हैं स्विट्ज़रलैंड कितना अच्छा है, हालांकि यूरोप का एक छोटा सा मुल्क है वो, जहाँ पर कह लें कि वो 100% इलेक्ट्रीफाइड ट्रेन थी, बट इंडिया ने 99.6 समथिंग कह लें कि उसको अचीवमेंट की है। सो दिस इज़ द ग्रेटेस्ट अचीवमेंट। हमारी ट्रेन यहाँ पर बचपन में कभी हम ट्रेन करते थे, जब कह लें कि आपके फादर की पोस्टिंग होती थी ना, तो आप पहुँच जाते थे कि चलो यार बाय ट्रेन हम लोग सफ़र कर लेते हैं। वो बचपन का सफ़र और अब के सफ़र में ज़मीन आसमान का डिफरेंस है भाई। अब हम नहीं चाहते कि बोगियाँ आपस में टकराएं और हमारा ऊबर पहुँच जाए हम जल्द से जल्द। सो यू कैन से दैट कि भाई अब हम ट्रेन पे सफ़र करना प्रेफर करते ही नहीं है, भरोसा ही नहीं है। भरोसा नहीं है। अच्छा, ये आपने एक बात की कि इंडिया की जो अवाम का इंटरेस्ट है, जो इंडिया की अवाम में सबसे ज़्यादा ट्रेन में सफ़र करती है, तो उस चीज़ पे काम करें। दूसरी एशियन कंट्रीज़ को देख लें, अगर कोई बसेस पे भी इतना डिपेंड कर रहा है, बांग्लादेश या अफगानिस्तान या तो नॉर्दर्न एरियाज़ में आपको ट्रेन सर्विसेज मिलती हैं। हम नॉर्दर्न एरियाज़ पहुंच जाएं, हमारा बस मेरे ख्याल में स्कर्दू में आपको एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट नज़र आ रहा है, उधर जाएं, फिर वहाँ से कश्मीर के लिए चल रहा होता है वो भी बंद हो चुका है। मतलब उधर उस एयरपोर्ट में उतर जाएं, फिर उसके बाद हम लोग वापस कश्मीर आए, कश्मीर से पता ही नहीं हमें चलेगा कि हमने रूट कौन सा लेना है, कहाँ पे किस साइड पे जाना है। मतलब हमें ट्रेन की फैसिलिटीज़ अच्छी मिलनी चाहिए। आप बिलीव करें, मैंने अपने अब्बा से पूछा, बाजी हमने कश्मीर जाना है, आप मुझे ईजी तरीन वे बताए बाय ट्रेन कैसे जाना है। तो पता नहीं उन्होंने मुझे कौन सा वो एरिया बताया, कहते हैं वहाँ पर ट्रेन रुक जाएगी, आगे आपको लोकली जाना पड़ेगा। ठीक है, मतलब बाय प्रॉपर ट्रेन जानी चाहिए भाई उस एरिया के अंदर, जहाँ से इतनी खूबसूरत जगह है नॉर्दर्न ईस्ट में। ट्रेन गुजरेगी तो वो एक नेचुरल ब्यूटी होती है, यू विल फॉल इन लव विद द ट्रेन सिस्टम। भाई एक नेचर लविंग को पता होता है कि किस तरह से हमने ट्रेन को अच्छा करना है। और स्पेशली लोग अच्छा, अगर नॉर्दर्न एरियाज़ वाले भी मुझे समटाइम्स लगता है वो चाहती नहीं है कि यहाँ पर इंप्रूवमेंट हो। अच्छा, खैर हम क्या कह सकते हैं इसमें, लेकिन स्टिल आई होप सो कि पाकिस्तान का भी ट्रेन सिस्टम अच्छा हो। अव्वल पे तो कभी हमारा भी चक्कर नहीं लगा, ना हम लगा सकते हैं, क्योंकि मैं तो दूर से ट्रेन को देखे थे, ये हमारी ट्रेन है जिसमें पेंट भी नहीं हुआ हो। आपने अवाम की बात किया, क्या अवाम जो है वो ज़्यादा टांगे अड़ाती है, जिसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में जो है वो तरक्की नहीं देखने में मिली? क्योंकि अगर लाहौर की ही बात कर, मैंने सुना था कि क्योंकि जब हम लोग गए थे, आप देखें फेरी मेडोज़ पाकिस्तान की एक बहुत खूबसूरत जगह है, कि वो कहते हैं कि वो सबसे डेंजरस हाइकिंग है, उस पर ज़िंदा वापस आना ही आपके लिए सबसे बड़ी बात है। क्यों नहीं लोग सेट करते? आपकी जीप्स का वो मर जाएगा, बिजनेस मर जाएगा वहाँ पर, ये वो सारा कुछ है। फिर उसके बाद अगर आप सैफ अल मलूक देखने के लिए जाते हो नॉर्दर्न एरियाज़ के अंदर, आप बिलीव करें लीना, आप नवाफिल अदा करेंगे वहाँ से जिंदा वापस आने के बाद। इतनी डेंजरस हाइकिंग है, एक्सीडेंट्स तो बहुत ज़्यादा आपको नज़र आते हैं। ठीक है, सो यहाँ पर एक बेसिक बात ये है कि भाई हमें फैसिलिटीज़ चाहिए, हमें हमारे उधर एयरपोर्ट्स भी चाहिए नॉर्दर्न एरियाज़ के अंदर, हमें ट्रेन रेलवे ट्रैक्स भी चाहिए वहाँ के ऊपर, और बिकॉज नीड है आवाम की, लेकिन आवाम खुद नहीं चाह रही, तो आपको लग रहा है कि कुछ होगा। रेलवे का उनका देखा जाए सिदरा, तो बस के जितना किराया होता है 25 रुपये। अभी हाइड्रोजन ट्रेन उनकी आई है, 25, हमारा तो 2500 3000 समथिंग। अभी आप सरगोदा, लाहौर से सरगोदा जाएंगे तो आप राउंड अबाउट 1800 से 1700 में जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि पेट्रोल बहुत महंगा है, एक्सपेंसिव है। आपको लग रहा है कि पेट्रोल की बचत हो सकती है? क्या फ़ायदा हो सकता है पेट्रोल डीजल बचा के इलेक्ट्रीफाई करके ट्रेन को? पाकिस्तान भी अफोर्ड अराउंड अबाउट 300 करोड़ या 180 करोड़, मुझे एग्जैक्ट फिगर याद नहीं है। इंडिया ने इतनी जो पेट्रोल की कंजप्शन है वो बचाई है। आप सोचेंगे वो रशिया से भी ले सकते हैं। हाँ, कि वो प्रेफर करें कि जितना हो सकता है कि हम चीज़ों को इलेक्ट्रीफाइड करें। भी तो हमारे जो माशाल्लाह से वो हैं अताउल्लाह तारड़, वो कह रहे थे कि हमें इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ रोडों पर निकाल देनी चाहिए। वो फिर पता नहीं कैसी गाड़ियाँ हैं, क्योंकि हम भी सोचेंगे कि इनको कहाँ पर चार्ज करना है, क्या कुछ नहीं करना है। बिकॉज हमें एक अच्छा सिस्टम चाहिए ना, प्रॉपर सिस्टम चाहिए कि जिसमें ये पता हो हम लोगों को कि भाई हमें चाहिए ये चीज़ें। आप बिलीव करें, अब कश्मीर जो होगे ना, गाड़ी है ना, एक अच्छी खासी आपकी जो वैन है कि समथिंग लाइक दैट, वो शादरा तक भी जा सकती है। ये कोई नाम था, लेकिन वहाँ पर लोग प्रेफर करते हैं, इतने पैसे लेते हैं जीप्स के कि भाई आप यहाँ से जीप्स में जाएं और फिर आप ताओबड़ जाएं, आगे अड़नखेल जाएं आप। सो आप अवाम ही डेड है, आप प्रेफर नहीं कर सकते कि अवाम कुछ करे। अभी तो खैर देखिए आगे क्या होता है। इंजीनियर्स भी पाकिस्तान में इसी वजह से काम नहीं, मैं लिटरली बताऊं कि अगर आर्मी की बात की जाए तो मेरे डैड खुद आर्मी रिटायर्ड हैं। उन्होंने मैं जब नॉर्दर्न एरियाज गई तो उन्होंने बताया कि ये रोड भी मैंने बनाई है, वो भी मैंने बनाई है, क्योंकि हमारा ताल्लुक ही इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से था। ठीक है, तो अब वो मुझसे पूछते थे, कहते तुम कश्मीर गई, तुमने ये ब्रिज देखा, यहाँ पर हमारी यूनिट थी, ये थी, वो थी। मैंने कहा अब्बा जी आपने जो बनाई हुई है वही बनी हुई है, उसके बाद ट्राई नहीं हुआ वहाँ पर कुछ नया बनाने का। तो उनकी पोस्टिंग होती रहती थी, उनको पता होता था कि अच्छा ये ब्रिज हम
बना रहे हैं, ये यहाँ से ये जो रोड है हम निकाल रहे हैं। इनफैक्ट मैं स्कर्दू तक गई हुई हूँ, तो स्कर्दू की रोड्स के अंदर भी इनफैक्ट मेरे डैड का कंट्रीब्यूशन नज़र आता है। तो अब अलीना खुद सोचें यहाँ पर कि नो डाउट इट्स अ गुड थिंग, बट द प्रॉब्लम इज़ दैट कि अवाम नहीं चाहती है कि हमें अच्छा फैसिलिटेट किया जाए। वो खुश हैं, वो खुश हैं। हाँ। हमारे से मतलब मैं मेट्रो डेली यूज़र हूँ मेट्रो की, ठीक है। आप खुद देखें कि मेट्रोज़ के मेट्रो में तो इंजन सांस बंद हो जाते हैं। मेट्रोज़ के इंजन्स ख़राब हुए हुए हैं, ठीक है। इतने गंदे इंजन्स ख़राब हुए हुए हैं कि हम स्पीडो को अलाउ कर रहे हैं कि भाई स्पीडो आ जाए मेट्रो के वो रिप्लेस करने के लिए, बट हम उन इंजन्स को दोबारा से रिपेयर नहीं करा रहे, उनको अच्छे से वो नहीं करें, क्योंकि गर्मी है भाई, गाड़ियाँ ज़्यादा देर तक चलती हैं। आप अवाम पे अवाम चढ़ी होती है, ऊपर से गंदी बदबू औरतों की होती है। सर में दर्द लेके आप निकलते आप सर में दर्द लेके निकलती है और मैं औरतों की गंदी बदबू होती। बहुत ज़्यादा। मैं इसकी तो मैं तो उनको मशवरा दूंगी काइंडली आप जरा नहा धो के मेट्रो में। नहीं वो ना डिफरेंट, वो बेचारी नहाई धोई होती है, डिफरेंट परफ्यूम्स लगा के ना एक नया फ्लेवर क्रिएट हो रहा है। फ्लेवर नहीं, आपको स्वेटिंग होती है, ठीक है, माना होती है, लेकिन अंडर रोल्स की अच्छी सी होती है, सो यू हैव टू डू दैट ना। आप देखें, ठीक है, ऊपर से सिविक सेंस नहीं है बेसिकली, सो आई कैन से दैट कि आपको बेसिक सिविक सेंस तो होनी चाहिए। ऊपर से मेट्रोस कम, ऊपर से औरतें, मुझे समझ नहीं तो औरतें जा कर रही होती है, हम इंतजार करते हैं कि भाई हम घर बैठे, हम क्यों बाहर जा रहे हैं। वो माशाल्लाह अपने छोटे छोटे बच्चे लेके, इतने बड़े बच्चे लेके मेट्रो में घुसी होती हैं। सो मेरा रिक्वेस्ट है कि काइंडली आप मेट्रो के ऊपर भी तवज्जो दें थोड़ी सी, आप और बसेस लेकर आएँ, आप और इम्प्रूवमेंट करें। सेमी गवर्नमेंट ये कह लें कि हमारी जो मेट्रो है, आप ये देखिए मेट्रो सेट नहीं हो रही, हमारी रेलवे स्टेशन का सेट होने, और इलेक्ट्रिक बसेस आ गई तो अभी हैं इलेक्ट्रिक, वो ग्रीन बसेस जो चलाई हैं वो इलेक्ट्रिक बसेस ही है ना, तो आप देखें अब चंद दिनों बाद वो भी आपको कहीं मरी पड़ी नजर आएगी। तो जरूरी है अपनी ट्रेन्स को जो है वो इलेक्ट्रिसिटी पे कन्वर्ट करना। ये जब तक इस मुल्क में करप्शन ख़त्म नहीं होगी ना, कोई भी महकमा सही काम नहीं करेगा। आप अगर अपनी रेलवेज़ का हाल देखें ना, तो जब से अंग्रेज़ आज से 300 साल पहले जो लाइंस बिछा के गए वही हैं, बल्कि वो भी डेड पड़ी हैं, ठीक है। और दूसरे आप देखें तो पहले यहाँ पे चलते थे ये फर्नेस, डीजल इंजन ऑयल से चलती थी गाड़ियाँ, फिर बिजली पे कन्वर्ट हुई। तो बिजली पे आप जब देखती है ना लाहौर से कराची की रेलवे ट्रैक को, तो उस पर आपको नज़र आएगा एक हैंगर होते थे, पावर स्टेशंस होते थे। अब आप देखेंगी तो बड़ी अच्छी बात ये आपको सुनने में मिलेगी कि वो हैंगर हैं ना, और वो इलेक्ट्रिसिटी की तार है ना, वो पावर स्टेशन है। और जो उन्होंने मोर्चे बनाए थे जहाँ पे बैठ के वो लोग सारी चीज़ों को मॉनिटर करते थे, अब तो खैर से उनमें खिड़कियाँ दरवाजे भी गायब हो गए। यानी कि आपके कहने का मतलब है कि जो डेवलपमेंट होनी चाहिए उसकी, वो जो हुई भी थी पहले से, वो भी खत्म हो रही है। हमने तो कोई डेवलपमेंट रेलवे में की नहीं। ज़्यादा पहले अमेरिकन लोकोमोटिव इंजन थे, अब वो उनकी बजाय हम लोग चाइना से लेते हैं। अब चाइनीज़ इंजन जो है वो पता नहीं किस तरह के हैं, आई डोंट नो, लेकिन वो भी शुरू में तो नज़र आए, लेकिन अब वो भी दम तोड़ते नज़र आ रहे हैं। सर हाँ, असल में बात ये है कि हमारे हुक्मरानों की ना वो उनकी ये विल नहीं है कि ये ऐसा होना चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे आप एक घर है, हाँ। उसको घर को अप टू डेट रखने के लिए, उसको चलाने के लिए आप सब कुछ करते हैं, ठीक है। तो हमारे हुक्मरानों का जो है ना, वो अपना पेट भरने के लिए सब कुछ करते हैं वो। सर जिस तरह के इकोनॉमिकल क्राइसिस आए हुए हैं पाकिस्तान में, वो शायद उस पर पहले फोकस करें कि बेसिक चीज़ें प्रोवाइड की जाए। हम तो, मेरी एज जो है 54 हो गई है, ठीक है। मैं जब से होश संभाली यही सोच रहा हूँ कि हम हुक्मरान लगे हुए हैं, पता नहीं कहाँ पे लगे हुए हैं, कहाँ पे लगे हुए हैं, ये हमें नहीं पता चल रहा, ठीक है। अच्छा हमें वही उन्होंने उसी रोनी राटे पे रखा हुआ है कि बिजली का बिल है, गैस का बिल है, ठीक है। और अपने सारी आशियाँ चल रही हैं। अब आप देखें ना, कोई मिनिस्टर जाता है तो उसके आगे स्कॉट आप देखें 15-20 गाड़ियों का स्कॉट, तेल का क्या फ्यूल प्राइसेस क्या हैं, वो तो हमारे लिए ही है ना फ्यूल प्राइसेस, ठीक है। उनके लिए तो नहीं है ना फ्यूल प्राइसेस। उन्होंने क्या किया हमारे लिए? कुछ नहीं किया हमारे लिए। तो इसीलिए ये जो इंडिया कर रहा है, उनके जो हुक्मरान हैं वो कल की सोच रहे हैं, वो 100 साल पहले की प्लानिंग कर रहे हैं, आगे जा रहे हैं। हमारे जो है ना, वो हमें पीछे को धकेले ना, और खुद बाहर अपने महल तैयार कर रहे हैं। सर पाकिस्तान के इंजीनियर्स कहा गए हैं जो इन चीज़ों पे काम कर सकते थे, प्राइवेट कंपनीज किधर है? इंडिया में प्राइवेट कंपनीज बहुत ज़्यादा जो है वो इसमें हिस्सा डाल रही हैं। उसके अलावा जापान जो है वो बुलेट ट्रेन लाने में और ट्रेन्स में और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा मदद कर रहा है। तो पाकिस्तान के साथ भी ऐसे बहुत सारे कंट्रीज़ हैं। असल में टैलेंट की कमी नहीं है आपके पाकिस्तान में, ठीक है। टैलेंट बहुत है, बस वो अनफॉर्चुनेटली यूटिलाइज नहीं हो रहा, ठीक है। यूटिलाइज नहीं हो रहा, वो उसको ऊपर आने नहीं दिया जा रहा, ठीक है। जैसा कि अब बहुत जगह आप देखते होंगे, जैसे कि कैंसर प्रोडक्ट है,
हाँ। वो कई ऐसे हमारे नौजवान हैं जिन्होंने रिसर्च करके उसकी मेडिकेशन तैयार की हुई है, ठीक है। ठीक है, लेकिन उनको ऊपर आने नहीं दिया जा रहा। इसी तरह और बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं, ठीक है। सर क्या कहना चाहेंगे आप? मेडिकेशन की सर ने बात की, आईटी में देख लें, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में देख लें, मोबाइल इंडस्ट्री में देख लें, हर चीज़ में जो है वो इंडिया दूसरे से तीसरे नंबर पर ही नज़र आता है। वहाँ पे ऐसे इंजीनियर्स उनको कैसे मिल जाते हैं? ये आपको मैं बताता हूँ कि अगर आपको याद हो ना, तो 90s का जो एरा था ना, 1990 से लेके 2000 तक, ठीक है। समझ लेके 2000 तक यहाँ हमारी इंडस्ट्री बेहतरीन चल रही थी। नई कंपनीज, नई इंडस्ट्रीज, वो बेरोज़गारी नहीं थी, तो ये सब चीज़ें चल रही थी। अब उसके बाद एकदम से मईशत जो है ना आपकी ख़राब हुई है, जो कन्वर्ट हुई है रियल एस्टेट में, तो आपकी इंडस्ट्री बैठना शुरू हो गई। जितनी भी छोटी इंडस्ट्री थी सारे उन्होंने बंद की, तो स्टेट में आ गए, रियल एस्टेट का काम शुरू कर दिया। वो आपको पता सारा सट्टा ही होता है यहाँ पे, और उसकी वजह से प्राइजेज भी बहुत ज़्यादा जो है ना फैक्टेशियस ऊपर चली गई। अब एक तो उसका नुकसान ये हुआ कि आपकी इंडस्ट्री नहीं लग रही, दूसरा नुकसान हुआ कि गरीब आदमी, आम आदमी घर भी नहीं बना सकता, क्या प्लॉट भी नहीं ले सकता। ये यहाँ दो की दो पाई। आपकी जब इंडस्ट्री रुकी ना, तो मईशत का पहिया आहिस्ता आहिस्ता बैठ गया। उसके बाद आपके मुल्क में हमेशा से रहे, और वहाँ उस वक्त 2008 में बहुत ज़्यादा बढ़ गए एनर्जी क्राइसिस। अब वो एनर्जी क्राइसिस की वजह से जो रही सही इंडस्ट्री थी वो भी बेड़ा गर्क होगी। अब जब इंडस्ट्री नहीं चलने वाली, उसको हम प्रोवाइड नहीं कर रहे एनर्जी, तो जहाँ से 40% आपकी इंडस्ट्री बांग्लादेश में शिफ्ट हो गई। आपकी टेक्सटाइल थी, आपकी रीढ़ की हड्डी थी, और 40% आपका वो वहाँ से आपको रेवेन्यू आता था मुल्क चलाने के लिए, वो तो सारा चला गया बांग्लादेश में। अब वो हो गए इन पावर, तो हम लोग कहाँ हैं? हमारी ना इंडस्ट्री रही, ना हमारे नए कारखाने लग रहे हैं, तो मईशत हमारी दिन ब दिन बैठ रही है। अब कोई भी जब घर चलता है ना, छोटी सी मिसाल है कि उसमें कुछ कमाने वाले होते हैं, कुछ कमाने वाले, कुछ उनका बिजनेस, कुछ तो होता है ना जिससे वो अर्न करके लेके आते, घर चलता है। तो पाकिस्तान जो हमारा घर है ना, इसकी अर्निंग ही खत्म हो गई, तो वो तो इंडस्ट्री ने लानी थी। अब ये लेने शुरू हो गए कर्जे, हमें पता नहीं कब। सर अपने लोग क्यों नहीं कुछ कर रहे? अपने लोग इंडस्ट्री लगाएं। अपने लोग कैसे इंडस्ट्री लगाएंगे? अपने लोगों को इंडस्ट्री लगाने के लिए तो यहाँ एनर्जी नहीं है, एनर्जी क्राइसिस है, ना गैस है, ना बिजली है, तो इंडस्ट्री चलेगी कैसे? और फिर जो रेट्स है, जो इसकी कंजप्शन है ना, इसके रेट्स वो हाई हैं। हाई रेट होने की वजह से आपकी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है ना बढ़ जाती है। प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ेगी तो बाहर के मुल्कों से आपकी प्रोडक्ट की प्राइस मीट नहीं कर पाएगी। ठीक है सर, आप इन्होंने एनर्जी क्राइसिस की बात की, आप बताएं इंडिया ने पहले वो भी पेट्रोल पे चलती थी, ट्रेन्स भी, बसेस भी, उसके बाद वो इलेक्ट्रिसिटी पे कन्वर्ट हुआ, उसके बाद हाइड्रोजन ट्रेन भी पानी से चलने वाली लॉन्च हो चुकी है। अगर एशियन कंट्रीज़ की बात की जाए, जहां अफगानिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, एनर्जी क्राइसिस बहुत ज़्यादा है, ना डीजल को छोड़ के इलेक्ट्रिसिटी पे जा सकते क्योंकि वो भी महंगी, इलेक्ट्रिसिटी को छोड़ के हाइड्रोजन पे भी नहीं जा सकते क्योंकि पानी के भी क्राइसिस है। कैसे हल किया जाए? ये अभी कुछ अर्सा से पहले मैं पढ़ रहा था कि आपके 2035 में आपके पास एटलीस्ट पंजाब के लिए फसलों के लिए पानी नहीं होगा, ठीक है। और ये पंजाब असम्बली में पेश हुई है अब आम को पता ही नहीं है इन चीज़ों कि आपके पास फसलों के लिए पानी नहीं होगा 2035 में, ठीक है ना। का। एग्रीकल्चर तो ये अब जहाँ पे रहती, अब एग्रीकल्चर ही रह गया था आपका, वो भी अगर डिफ्यूज़ हो गया तो आपको फिर ऐसे ही है जैसे यूरोप में सब चीज़ें बाहर से आ रही हैं, दुबई में सारी चीज़ें बाहर से आ रही हैं, ठीक है। तो फिर आपको क्या करना है? किसान तो अभी भी मुतमिन नहीं है। वो कहते हैं कि इंडिया में अगर किसानों को 200 से 300 यूनिट फ्री दिए जाते हैं तो इधर क्यों नहीं दिए जाते? असल में इनके साथ बेचारों के साथ वादे शादे बहुत हुए हैं, ठीक है। तो अमली काम कोई नहीं उनके साथ हुआ, ठीक है। उनके साथ तो ज़्यादती होती है। वो बेचारा फसल उगाता है, जब फसल आ जाती है तो वो लेने वाला कोई नहीं होता, ठीक है। वो फॉर एग्जांपल जैसे चावल है बाने वाला है, ठीक है, तो उठाने वाला कोई नहीं होगा, तो वो सस्ते दामों बेचारा देगा। वो जितना इन्वेस्टर है उसको उठाएगा, फिर और उठा के और 4 महीने बाद 6 महीने बाद उसको फिर हाई रेट्स पे वो सेल करेगा वो। चलिए ठीक है सर, लास्ट में टॉपिक की तरफ वापस आती हूँ। क्या लगता है इंडिया के देखा देखी जो दूसरी एशियन कंट्रीज हैं वो भी अपने टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर पे इतना काम कर सकती हैं? और क्या इंडिया की जिस तरह जापान ने हेल्प किया उस तरह इंडिया बांग्लादेश और अफगानिस्तान की हेल्प कर सकता है? क्यों नहीं हो सकते? हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। आप जापान क्या, आपका चाइना बड़ा बेस्ट फ्रेंड है, ठीक है। तो हाँ, चाइना आपका
लेकिन रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर पे जापान उनकी मदद कर रहा है, चाइना किधर है? नहीं, चाइना भी आपकी मदद कर सकता है, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन चाइना कर नहीं रहा ना। नहीं करेगा, क्यों नहीं करेगा? जब आप सोचेंगे, हमारे हुक्मरान सोचेंगे कि हमने ये प्रोजेक्ट लगाना है, इस पे काम करना है, तो वो करेगा। अब आप देखें ना कि ये सोलर पे उन्होंने क्या क्या ऑफर आपको कराई हैं, और ये हमारी गवर्नमेंट क्या कर रही है। पूरा विलेज उन्होंने सोलर पे कन्वर्ट कर दिया फ्री। आपको भी उन्होंने इतनी ऑफर्स कराई हैं, और ये कहते हैं जी नहीं जी, इन्होंने तो सोलर पे उल्टा टैक्सेस और ज़्यादा बढ़ा दिए। ठीक है, जो प्लेट जो थी वो 18-19 हज़ार की थी, वो 28-29 हज़ार की होगी सोलर प्लेट, पैनल प्लेट। यानी कि सर क्या कहना चाहेंगे, जैसे सर कह रहे हैं, लास्ट में मुझे बता दें क्या जो है इंटरेस्ट का फर्क है वहाँ के और इधर की गवर्नमेंट में? जो अगर आप बात करें ना इंटरेस्ट की, तो गवर्नमेंट इंटरेस्ट नहीं लेती। गवर्नमेंट एक ही काम करती है, वो कर्जे लेती है। कर्जे लेती है इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट के लिए। तो वो कर्जे जाते कहाँ हैं, वो हमारे ऊपर ही बोझ बढ़ता है, हमें नज़र तो आता है कुछ नहीं। और जिन प्रोजेक्ट्स की बात की जाती है वो बाद में पता चलता है जी वो तो कर्ज जो लिया था वो मॉर्टगेज रख लिया। जैसे मोटरवे आपका मॉर्टगेज है, अभी सुनने में आ रहा है कि आपका इस्लामाबाद का एयरपोर्ट भी मॉर्टगेज, ये सब चीज़ें मॉर्टगेज आप लोगों को दिए जा रहे हैं, तो आपने हाथ खाली हैं। तो इंफ्रास्ट्रक्चर आप बना नहीं रहे, कर्जे ऊपर ले रहे हैं, इंडस्ट्री आपकी लग नहीं रही है। कर्जों की जरूरत इंडिया को नहीं है। इंडिया को भी है कर्जों की जरूरत, लेकिन वो डेवलपमेंट होती है ना, वहाँ देखे हर दुनिया की हर प्रोडक्ट बन रही। अब BMW उन्होंने ले ली है, हमने क्या बनाया? हमारी मोटरसाइकिल भी बनी बनाई चाइना से आती है, और उसकी लाइफ कोई नहीं। हमारे पास है क्या? हमें यहाँ पे प्रोजेक्शन दी ही नहीं जाती, एप्रिसिएशन दी नहीं जाती, टैलेंट की कमी नहीं। अब अगली बात सुन ले, अब जो बच्चे पढ़ रहे हैं, जो कोई इंजीनियर बन रहा है, कोई डॉक्टर बन रहा है, कोई इस तरह से, अब वो किधर है? उनके लिए नौकरियाँ नहीं, अब वो बेचारे फिर बाहर जा रहे हैं। तो वो तो उन देशों की कर रहे हैं खिदमत, तो पढ़ते इधर से हैं, इधर अपॉर्चुनिटी कोई नहीं। ये हमें चाहते हैं कि गरीब ही रहें, इनको पूछें ना, ताकि इनको हम पूछेंगे तो इनको फिर जवाब नहीं है इनके पास। तो ये है इनका हाल। इसलिए अब हम नेशन नहीं बन पा रहे। नेशन इसलिए बनेंगे कि गवर्नमेंट हमें कुछ सपोर्ट करे, तो हम नेशन बने, इस मुल्क के लिए कुछ करें। तो चाह रहे हैं, लेकिन सपोर्ट नहीं हो रही, जो है उसकी भी तबाही हो रही। जब आप रोटी की रखवाली जो है वो बंदर को बिठा देंगे, तो वो क्या करेगा? वो रखवाली कम करेगा, रोटी चोरी पे ज़्यादा तवज्जो देगा। तो जब हमने रेलवे के मिनिस्टर वो लोग बनाए थे जिनके अपने ट्रकों के बिजनेस थे, तो वो क्या रेलवे को चलने देते? गोरे का बनाया हुआ सिंगल ट्रैक आज तक बढ़ नहीं सका, बल्कि कम होता गया है। ये चीज है, बिल्कुल यही सर सवाल है कि दुनिया जो है वो कहाँ की कहाँ पहुंच चुकी है, और हम जो है वो पाकिस्तान आज़ाद होने से पहले वाली टेक्नोलॉजी पे चल रहे हैं। बड़ा बुरा दिन था जब गवर्नमेंट को बताया गया था कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है ना बिजनेस कर सकती है। सरकार बिजनेस नहीं करती, वो टैक्स लिया करती है। ठीक है। ये एक फिक्रा अगर गवर्नमेंट को समझ लग जाए ना, तो गवर्नमेंट जो है वो खुद भी सुखी हो जाएगी और लोग भी सुखी हो जाएंगे। गवर्नमेंट का काम ट्रेनें चलाना नहीं है, हवाई जहाज उड़ाना नहीं है, पीए, उनका काम है उस उड़ते जहाज़ में से टैक्स लेना। ठीक है। तो आज अगर रेलवे को 50-50 किलोमीटर या 100-100 किलोमीटर जो है वो प्राइवेट पब्लिक एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर दे दिया जाए, तो आप यकीन करें कि रेलवे के 6 ट्रैक भी बन जाएंगे, 145 क्या 1045 की स्पीड वाली गाड़ियां भी आ जाएंगी, और पाकिस्तान तरक्की कर जाएगा। सर प्राइवेट की आपने बात किया तो उसका जिक्र मैं करूंगी कि इंडिया के अंदर प्राइवेट कंपनीज इतना अपने कंट्री के लिए कंट्रीब्यूट करती है। पाकिस्तान में जो गिनी जो है भुट्टो के दौर में आपको पता है कि सारी सरकारी हो गई थी, और अब जो गिनी जितनी है वो भी मतलब कंट्री इंटरेस्ट का क्यों नहीं सोचती? देखें, अगर तो आपने मेरे से पूछा कि आप क्यों नहीं सोचते, मैं तो बड़ा सोचता हूँ जी। ठीक है। वो 4 दोस्तों से पूछा गया था कि जी, उस दोस्त से पूछा कि तुम्हारे अब्बा जी बेईमान थे, उसने कहा मेरे अब्बा जी तो बड़े ईमानदार थे। दूसरे से पूछा वो करप्ट थे, उन्होंने कहा नहीं जी मेरे अब्बा जी तो कतन करप्ट नहीं थे। चारों के अब्बा अगर ईमानदार थे तो फिर पाकिस्तान को किसने लूटा? ये चीज़ है। हम सब सतही तौर पे ईमानदार हैं और अंदर से हम करप्ट हैं। जिसको जितना मौका मिलता है वो माफ़ी नहीं देता। ये बड़े तल्ख फिक्रे हैं, लेकिन इसको बर्दाश्त करना पड़ता है। और खुशी की बात यह है कि एज एन इंडिविजुअल, एज़ पर द रिसर्च, पाकिस्तानी दुनिया की ईमानदार तरीन कौम है। ये एज एन इंडिविजुअल मैं इस पर फिर जोर दो के कहूँगा कि पाकिस्तानी दुनिया की ईमानदार तरीन कौम है। किसी को वॉलेट मिल जाता है, बटवा मिल जाता है, एक घंटा खड़े होकर बंदा ढूंढ रहा होता है। पूरी दुनिया में ये रवाज नहीं है। ठीक है। और जब हम ग्रुप की सूरत में आते हैं और मिलके चलते हैं तो फिर हम जो है ज़रा थोड़े थोड़े करप्ट हो जाते हैं। थोड़े थोड़े करप्ट। लेकिन सर आपको नहीं लगता कि इंजीनियरिंग का भी बहुत बड़ा रोल है? इंजीनियर्स जो है वो इंडिया के पास है, या टैलेंट की कमी है, या वैसी स्किल्स नहीं मिलती पाकिस्तान में, बाहर जाके आपको लेनी पड़ती हैं? जब हमने मोटरवे बनाई थी ना, तो मोटरवे बनाते हुए
हमने साथ एक बहुत अच्छा इशारिया ये रखा था कि हमने अपने इंजीनियर्स को उस पर साथ इन्वॉल्व किया और आज पाकिस्तान के इंजीनियर्स ने हाँ 75-100 किलोमीटर लंबी जो है वो ट्रैक मोटरवे का बना दिया। ठीक है। चाहे उसमें 19-20 की कमी होगी, लेकिन जो लोकल इंजीनियर बनाएगा कम से कम फॉरेन इंजीनियर पर डिपेंडेंसी तो ख़त्म हो जाएगी ना। हाँ यही चीज़ है। यही चीज़ फैसलाबाद के इंडस्ट्रियल स्टेट में जब हमारे मोबाइल फ़ोन बनना शुरू हो गए हैं, हाँ वो मोबाइल जो कि वो इम्पोर्ट करके 6 लाख का बनता था ना, यहाँ पे वो 17,000 रुपये का बनना शुरू हो गया है। ठीक तो है। देखें, इट्स अ बिग सक्सेस स्टोरी। हमें अपनी खामियां अगर बतानी है तो कामयाबियों के ऊपर भी डिस्कस करना है कि ठीक है। आज पाकिस्तान तरक्की की तरफ भी सफ़र कर रहा है। कहीं कहीं पे जो तरक्की हो रही है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। देखिए ये तरक्की सर बहुत ही, आपको नहीं लगता कि स्लो है? दुनिया में जो तरक्की हो रही है उसके मुकाबले में मोबाइल प्राइसेस की आपने बात की है तो हर महीने और हर साल बढ़ती हैं। याद रखिएगा, जिन कौमों को एक दफ़ा एक अच्छा लीडर मिल जाता है ना, ठीक है। वो कौम तरक्की कर जाती है। हम 78 साल से मोजज़े के इंतज़ार में हैं, कब हमें वो अच्छा लीडर मिलेगा और कब हम वो तरक्की ये करेंगे। लीडर हम में से नहीं निकल सकता। कोशिश कीजिएगा, एक बच्चों की मूवी है मिनियन, उसके अच्छा। पहले 3 मिनट देखिएगा, आपको अंदाज़ा हाँ। होगा कि कैसे लीडर बनाया जाता है और कैसे लीडर मारा जाता है। बड़ा लीडर छोटे को खा जाता है और कैसे वो तरक्की नहीं होने देता। ठीक है। पाकिस्तानी कौम अपने मिनियन का इंतज़ार कर रही है। जिस दिन वो कामयाब लीडर आ जाएगा, हम उसके पीछे लग के तरक्की करेंगे। मैंने और आपने ये 24 करोड़ के हजूम ने अच्छे कस्टमर तो बन जाना है, लेकिन ठीक है। अच्छे लीडर की तलाश नहीं कर सकेंगे।